दादी रोजाना बगीचे से अनार तोड़ती थीं, लेकिन एक दिन उन्हें अनार के पेड़ के पास कुछ अजीब सा एहसास हुआ, जैसे कोई चोरी छिपे उनके अनार ले जा रहा हो। दादी ने सच्चाई जानने के लिए अपनी छोटी सी झोपड़ी में छिपकर निगरानी करना शुरू किया। हर दिन की तरह आज भी एक तोता आया और चुपके से एक अनार ले उड़ा। दादी ने बिना आवाज किए उसका पीछा किया। तोता उड़ते हुए अपने घोंसले पर पहुंचा और वहां अनार रख दिया। ये देख दादी समझ गईं कि तोता जल्द ही पापा बनने वाला है और वह अपने बच्चों के लिए खाना जमा कर रहा है। कुछ दिन बाद अचानक जोरदार बारिश शुरू हो गई। दादी जल्दी से भागकर आईं और तोते को अपने आंगन की छत के नीचे ले आईं। बारिश इतनी तेज थी कि तोते का घोंसला बह गया। कुछ ही समय में तोते ने अंडे दिए और उनसे प्यारे प्यारे बच्चे बाहर निकले। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया